अस्सलाम वालेकुम जी, ये एनरो सिम है जी। ठीक है, अपने असील परिंदों में इसका इस्तेमाल यकीनी बनाएं जी। ये 1 लीटर की बोतल है, आप इसमें 250 ml भी ले सकते हैं, जो 350 रिटेल लिखी होती है, लेकिन 250 की आपको डिस्काउंट पे मिल जाती है। इसका इस्तेमाल यकीनी बनाएं जी। ठीक है, ये 15 दिन में 3 दिन इस्तेमाल करें। ठीक है, 3 दिन लगातार इस्तेमाल किया, 12 दिन आपने रेस्ट किया। ठीक है, फिर आपने 3 दिन इस्तेमाल किया, 12 दिन फिर रेस्ट आ गया। 1 महीने में 2 दफ़ा इस्तेमाल होगी। 3 दिन का कोर्स होगा। 3 दिन का कोर्स है। जिस तरह आप वो लगाते हैं ना, सेट्स लगाते हैं, जो भाई जिम लगा रहे होते हैं, सेट्स लगाते हैं, कहते हैं 3 का सेट है या 8 का सेट है, उस तरह ये सेट होता है जी। ठीक है, आपने 3 दिन इस्तेमाल करनी है। ठीक है, फिर 12